राम राम भाई सारे भैया ने। भाई आज की वीडियो में बताऊंगा कि BS6 कितना में के पड़ी थी, कौन सा मॉडल है, के काम करवा रखो भाई ने। यह चीज़ का बारे में बताऊंगा, फ़ायदों के है नुकसान के है। ये बैंड पाइप चेंज करवाया था, ये बताऊंगा भाई ऑन रोड 187 की बाइक पड़ी थी 187 की ऑन रोड। और ये अलॉय व्हील 7200 रुपए के पड़े थे। पिछली साल लिया था भाई, ये 7200 का पड़ा था। हाँ वो कंपनी वाला ही भाई ने देख लो, बैंड पाइप भी चेंज करवा रखा है। कोई आवाज़ में कोई दिक्कत आवे, पिकअप उकअप में लॉस हुई है भाई? बड़ा हो रहा है इससे, पिकअप बढ़ा है भाई। हाँ, सी बैंड पाइप लगाने से पिकअप बढ़ा है। एवरेज थोड़ी सी घटी है बस, एवरेज घट गई है। हाँ, वैसे अंतर है तो फिर राम राम भाई सारे भैया ने। भाई आज की वीडियो में बताऊंगा कि BS6 कितना में के पड़ी थी, कौन सा मॉडल है, के काम करवा रखो भाई ने। यह चीज़ का बारे में बताऊंगा, फ़ायदों के है नुकसान के है। ये बैंड पाइप चेंज करवाया था, ये बताऊंगा। भाई ओनर ने बुलाऊंगा पहले, आजा भाई। राम राम भाई। राम राम भाई, ये अपनो इंट्रोडक्शन दे भाई मैं देवेंद्र कुमार पटौदी से, मैंने 2022 में खरीदी थी। ये 22 मॉडल है? हाँ 22 मॉडल है ये। 22 में आपने के करवा रखो है? इसमें मैंने एक तो ये सी बैंड लगाई है, बैंड पाइप सी वाली लगवाई है। ये लॉन्ग बोतल इसमें साइलेंसर डला हुआ है। ये लॉन्ग बोतल पंजाब साइलेंसर है। हाँ। और आपने के करवाए हुए? और छोटी मोटी जो भी एक्सेसरीज है वो लगवाई इसमें। भाई इसमें अलॉय लगवा रखा है भाई ने, एस टाइप। कॉस्टिंग बता दे सब चीजें। ये भी साई पराडो NKS का, हम तो यही चीज ने प्रमोट करा। लगवाओ तो बढ़िया लगवाओ, NKS का ही। कॉस्टिंग बता दे। कितना की पड़ी थी भाई ये पड़ी थी भाई ऑन रोड 187 की बाइक पड़ी थी 187 की ऑन रोड। और ये अलॉय व्हील 7200 रुपए के पड़े थे। पिछली साल लिया था भाई, ये 7200 का पड़ा था। फिटिंग समेत 7200 रुपया का पड़ा था। और यो बैंड पाइप कितना का आया था भाई? बैंड पाइप 1250 रुपए का था भाई, सिलमैन कंपनी का। सिलमैन को 1200 को यो है, और ये 1400-1500 का आसपास यो साइलेंसर है। टायर वही है भाई 7 का। कितनी चला चुका भाई आप इसने? भाई ये 5000 चल गई। 5000? हाँ। सर्विस कैसी की है बुलेट की? वो रॉयल इनफील्ड की सर्विस सेंटर में सही पूछताछ हुआ है कि ना हुआ है? भाई ये बिलासपुर वाला में तो थोड़ी हड़की है, बाकी सर्विस अगर करवानी हो तो रेवाड़ी या गुड़गांव जाओ। रेवाड़ी गुड़गांव बढ़िया हुआ है। कटवाई आपने बिलासपुर से थी? नहीं, मैंने रेवाड़ी से कटवाई थी। इसकी सर्विस एक बार बिलासपुर में करवाई थी। ठीक है, आपने रेवाड़ी कटवाई थी। हाँ। ऑन रोड कितना की? 187 की ऑन रोड पड़ी थी भाई। भाई ने शौक थो, देखो भाई दौर और भी कई मोटरसाइकिल है, लेकिन यह अपनी शौक की मारी अपने तैयार करवाई है भाई ने। इस पे टेपिंग वगैरह करवा रखी है भाई? हाँ, पूरी लैमिनेट भाई इस पे लैमिनेशन भी करवा रखी। भाई की दुकान है पटौदी में भी, दीप का नाम तो ही है। ये भाई ने खुद ही करी थी, देखो देखियो बढ़िया कर रखी है। और भाई इसमें के स्वाद आवे है हमने चलान में? ये दुनिया ठाई आंडा है, बुड़ बुड़ करती आंडा है यार, दुनिया तंग करो तो हमें के स्वाद आवे है? इसमें भाई लुक ही अलग आवे है। लुक और दुख दुख में स्वाद आवे इसमें स्वाद आवे है। भाई ने तो देख लो इंजेक्टर वाली में भी कई तो डरे है, किसी पाइप लगवाई रखा। वो कंपनी वाला ही भाई ने देख लो, बैंड पाइप भी चेंज करवा रखा है। कोई आवाज में कोई दिक्कत आवे, पिकअप उकअप में लॉस हुई है भाई? बड़ा हो रहा है इससे, पिकअप बढ़ा है भाई। हाँ, सी बैंड पाइप लगाने से पिकअप बढ़ा है। एवरेज थोड़ी सी घटी है बस, एवरेज घट गई है। हाँ। वैसे अंतर है तो फिर ढंग से ही करो। ठीक है। अंदाजन कितना की एवरेज दे भाई हो? अब ये दे रही फिलहाल 20 की। 20? हाँ। 20-25 का? की थी। 35 की शुरुआत में देती होगी। ठीक है भाई। और है कि खूबी बता के है धनी रहे है यार, इतनी खूबी गिनवा दे दुनिया, बताओ। भाई वैसे ही है, शौक है भाई, है पे चलता भी आदमी लोग बाग बढ़िया लगे, दुनिया देखे भाई, दुनिया मुड़ के देखे। और एक भाई बुलेट को तो अपनो देख लो, न्यारो ही रोब है, कहीं भी लेकर निकट जाओ। और आपने के कमी के लाग गई इसमें? हल्की माड़ी कोई कमी लागती हो? कमी हमने तो कुछ ना लगे, बाकी बस थोड़ी पुलिस वुलिस से बच के रहो भाई। या तो मेन बात है यार, ये साइलेंसर चेंज करवाया, पीछे दिक्कत ही आई आवे। पुलिस वगैरह ज़्यादा रोक ले है, कोई चेक करने लगे, लेकिन इसमें पटाखा ना बाजे यो है। अब छोड़ दे है पुलिस का, सुनाते छोड़ दे है।
और भाई एक छोटी सी में वाइब्रेशन भी रहे यार, बुलेट में ये सुधार करना चाहिए, वाइब्रेशन रहे है, हल्की माड़ी हमेशा रहे। ये स्टार्ट करती इनका हैंडल पेंडल सब हाल है, रेस देती इनकी टेल लाइट व्हील लाइट सब हाल है भाई। और सारी चीज़ बढ़िया है भाई ने, देख लो 2 मांझ कर रखा है, कति साफ सुथरी बना रखी है भाई को। दीप की एसेसरीज का नाम तो दुकान भी है पटौदी में। वाइब्रेशन टेस्ट कर लेगा, वाइब्रेशन है कि भाई, वाइब्रेशन तो है। एक बार आप तो वाइब्रेशन भी दिखाओ टेस्ट करके। थोड़ी ज़्यादा है यार, सारी मोटरसाइकिल में रहे है लेकिन इनमें भी ज़्यादा है। देखियो ये हल है, ये कप है यार। अरे बीच वाला स्टैंड पे कर, बीच वाला स्टैंड पे कर भाई। BS6 में भाई स्लोरिंग तो हम कम ना कर सका। देखो यो हल है, उरे तो ना है, पीछा ने ज्यादा आवे ना के। देखियो वाइब्रेशन थोड़ी ज्यादा है भाई इनमें, बुलेटा में सुधार करना चाहिए। कर दे भाई बंद। और भाई ये अलोय उलोय डलवावे तो कौन सी कंपनी का डलवाना चाहिए, गैल का रखने में फायदो इनमें सही है भाई। इनमें लुक थोड़ी अलग ही आवे, बाकी जो ताड़ियों में आवे वो क्या कि 1 साल सही चलेगी, फिर उसकी ताड़ी टूट जावे ज्यादा। भाई मेन कहने की बात है यार, बिना बुलेट लुक की बढ़िया लगे ही ना है, येलो व्हील ना डले इतने ना लगे अच्छी भाई। इसमें टेस्ट कर वाइब्रेशन को भी, BS4 में भाई। अब BS4 भी लाए हो भाई, इसमें भी एक बार टेस्ट करके देखा कितनी वाइब्रेशन इसमें भी है यार, सब में है। ये सुधार ना करे बुलेट, दिक्कत ही आई है भाई, बिकन लाग रही है, रेट बढ़ाई जावे। 2 लाख का एटा पेटा में लिया यार। इस BS6 में भाई यार वो रेस की थोड़ी भाई वाइब्रेशन उतनी है, देखिए सबकी भी हाल है, कोना स्वाद ली भैया। वाइब्रेशन पीछे बैठे नहीं हो आदमी दड़ दड़ ही करते रहे यार, एम सुधार करना चाहिए। ये एम देखो भाई, ये अलोय एम डलवा रखा है काला वाला, भाई ने एस टाइप डलवा रखा है, हमने टायर टूर बदलवा रखा है भाई का। यही है भाई, टायर बदलने की सलाह है, कद बदलवाओ कद सीख बदलाओ, थोड़ा ही घिस जाओगे जब अपने बदलवाइए। अब तो क्यों है गाड़ी चलिए और चला लो कि 5000 फिर दोनों ही चेंज करवा देंगे। हाँ भाई करवाइयो, फिर और भी सही लुक आवे। और तो भाई ज़्यादा काम करवाए थे, बुलेट अच्छी ना लगे, थोड़ी शौकीन नहीं बढ़िया लगे, नॉर्मल करवाए रखा लो। कोई मेन चाव रहे भाई इनको तो देख लो भाई। और भाई वीडियो में कोई कमा बेसी हो तो बताइयो, कमेंट करके बताइयो वीडियो कैसी लगी, सारी चीज़ बताइयो। धन्यवाद भाई वीडियो देखने के लिए।